मुझे ऐसा फील होता है कि अल्लाह से बेहतर दोस्त इंसान का कोई हो ही नहीं सकता। अल्लाह से दोस्ती करने का तरीका सिर्फ एक ये है कि आप अल्लाह से बातें किया करें, और वो जो एक सेटिस्फैक्शन मिलता है विद दिस कॉन्वर्सेशन, वो आपको किसी भी और इंसान से नहीं मिल सकता। आजकल फ्रेंडशिप्स में वो डेप्थ नहीं बची। इन माई लोनलीएस्ट टाइम मेरे पास खुदा के अलावा और कोई नहीं था। अल्लाह एक ऐसा दोस्त है, अल्लाह एक ऐसा वली है जो आपको सबसे ज्यादा समझता है। आपकी प्रॉब्लम को जितना आप महसूस कर रहे हैं वो उसकी इंटेंसिटी को समझता है। एंड इसके बारे में एक बहुत फेमस कोट है कि अल्लाह की मोहब्बत के सिवा हर चीज को जवाल है। अल्लाह सबकी असलियत दिखा देता है, मोहब्बत की भी और हर रिश्ते की भी। और फिर अल्लाह सब कुछ दिखा के बंदे से पूछता है कि बता, मेरे सिवा कोई है तेरा?